समंदर के किनारे मिनी मछली, पिट्टू, कीकड़ा और छोटू गूंगा रहते थे। इन तीनों में गहरी दोस्ती थी। इनके दरमियान अक्सर नोक झोंक होती और एक दूसरे की टांग भी खींचते थे, लेकिन कोई किसी बात का बुरा नहीं मानता था। गूंगा था तो छोटा सा, लेकिन बातें बड़े मजे मजे की करता था। एक शाम रेतले साहल पर हल्की हल्की मौजों में तीनों लूटे लगाते हुए खुशगवार मूड में बातें कर रहे थे। मिनी मछली अतराते हुए कहा, दोस्तों, अल्लाह ने मुझे किस कदर चमकीला लिबास अता किया है। मैं अपने आप पर जिस कदर नाज करूं कम है। काश तुम्हें भी ऐसी कोई नेमत मिल जाती। पिट्टू केकड़े से ये बात हजम नहीं हुई। उसने मिनी मछली का मुंह तोड़ जवाब दिया, बीबी, अपने हुस्न पर इस कदर न अतराओ। तुम क्या, तुम्हारी औकात क्या? अगर मैं चाहूं तो तुम्हें एक सेकंड में अपने पेट में उतार सकता हूं। बात बिगड़ती देखकर गूंगे ने मुदाखलत की, आप नहीं जानते, मिनी की अक्ल पेट में है। वो बेवकूफी की बातें करती रहती है। हमारी नादानियों को नजरअंदाज कर दें। देख जरा, खुदा ने हमारे चिमटे नुमा पंजों में वो ताकत दी है। अगर चाहो तो तेरी हड्डी पसली एक कर दूं। केकड़े ने कहा। इसके तेवर देखकर गूंगे ने खामोश रहने में भलाई समझी। हंसते हंसते रेत पर लड़खड़ाते हुए कहने लगा, भाई मियाँ, वाकई अल्लाह की कुदरत की कारागरी है। उसने हर एक को किसी ना किसी खूबी से नवाजा है। मिनी मछली ने मुदाखलत की, दोस्तों, अब बहस बहुत हो चुकी। बताओ कल सैर पर कब चलना है? हाँ, चलेंगे, तुम परेशान न हो। हमारे दरमियान नोक झोंक तो होती रहती है, इसके बगैर दोस्ती कैसी? तो सुनो, सूरज मामा के जागने पर हम सैर के लिए निकल पड़ेंगे। केकड़े ने जवाब दिया। सुबह आंख खुलते ही तीनों खुशी खुशी सैर के लिए रवाना हुए। घूमते घुमाते कब वो अपने इलाके से बहुत दूर निकल आए, इसका इन्हें पता ही नहीं चला। मिनी मछली ने ऐलान किया, दोस्तों, घबराने की बात नहीं। हम जहाँ हैं वही हमारा ठिकाना है। हम अल्लाह की आजाद महलूक हैं। छोटू गूंगू मुंह बसूरते हुए कहने लगा, मिनी मछली, आपकी बात तो सही है, पर मुझे मम्मी की याद आ रही है। हम बहन भाई एक कतार में सोया करते थे। अब मैं यहाँ अकेले कैसे सो पाऊंगा? मिनी मछली ने इसे छेड़ते हुए कहा, तुम बातें तो बड़ी बड़ी करते हो, देखा अब तुम्हारी हवा निकल गई। मिनी की बातों से नाराज होते ही छोटू कहने लगा, तुम मेरा मजाक उड़ा रही हो, बस तुमसे दोस्ती खत्म। मिनी मछली इसे मनाने लगी, बात बात पर रूठना अच्छी बात नहीं मेरे दोस्त। डरने की क्या बात है, मैं हूं ना। सबसे बढ़कर हमारे बड़े भाई जनाब पिट्टू केकड़े भी तो हैं। छोटू, चाहो तो मेरे साथ रेत के अंदर आराम कर सकते हो। छोटू गूंगा कुछ देर सोचता रहा। इसके पास पिट्टू केकड़े की बात मानने के सिवा कोई चारा न था। मिनी मछली इसे समझाने लगी, ये अच्छी तजवीज है, जाओ छोटू केकड़े के साथ चैन की नींद सो जाओ। ये कहकर मिनी मछली पानी में छलांग लगाई और गायब हो गई। केकड़े में अखराटे भरते हुए और छोटू नींद के लिए तरसता रहा। इसे घर की याद आ रही थी और इस कदर तंग जगह पर इसका दम घुट रहा था और रात भर करवटें बदलता रहा। आखिरकार इस तरीक सुरंग से निकल आया। बाहर आकर देखा तो सूरज की लाली आसमान पर फैल चुकी थी। जैसे ही केकड़े की आंख खुली, वो अंगड़ाई लेता हुआ बाहर आया। तब तक मिनी मछली भी वहां पहुंच चुकी थी। दोनों सवालिया नजरों से एक दूसरे को देखने लगे। मिनी मछली ने पूछा, भाई केकड़े, तुम्हारे दोस्त छोटू कहाँ हैं? केकड़े ने कहा, मैं भी इससे ही तलाश कर रहा हूँ, वो कहीं नजर नहीं आ रहा। चलो चलकर आगे देखते हैं। दोनों इसकी तलाश में निकल पड़े। समंदर के किनारे बच्चे खेलने में मगन थे। छोटू गूंगा बड़ी दिलचस्पी से ये सब कुछ देख रहा था। इसे डर था कि कहीं कोई शरारती बच्चा भागते वक्त या खेलते वक्त इसे कुचल न दे। कुछ देर वो वहां से निकल पड़ा।
چلتے چلتے وہ ایک سڑک پر آ گیا، وہاں اسے ایک چوہیا دوڑتی ہوئی دکھائی دی۔ اچانک چوہیا کی نظر چھوٹے سے گونگو پر پڑی، اسے دیکھ کر وہ کہنے لگی، گونگے میاں یہ کیا، تم ہر وقت اپنا گھر اپنے پیٹھ پر اٹھائے کیوں گھومتے ہو؟ چھوٹو گونگے نے جواب دیا، اللہ نے ہر جاندار کو حفاظت کا آسمان عطا کیا ہے، وہ اپنے اپنے ڈھنگ سے اپنی حفاظت کرتے ہیں۔ چوہیا نے کہا، میرا مشورہ مانو، اسے کسی جگہ چھوڑو، تب تم میری طرح تیز بھاگ سکو گے۔ دونوں کی باتوں کا سلسلہ جاری تھا کہ بلی کو آتا دیکھ کر گونگے میاں کو شرارت سوجی۔ چوہیا ذرا ہوشیار رہنا، دیکھو بلی حالہ ادھر تشریف لا رہی ہے، وہ تمہیں ضرور ہڑپ لے گی، اگر جان کی سلامتی چاہتی ہو تو یہاں سے بھاگ نکلو۔ یہ کہہ کر گونگا چھپکے سے اپنے ہول میں سمٹ گیا، ادھر چوہیا نے وہاں سے دوڑ لگا دی۔ چھوٹے گونگے نے چوہیا کی بزدلی پر مسکراتے ہوئے سمندر کا رخ کیا۔ تھوڑی دیر پر ہی اس کے دوست مل گئے، دونوں اس پر برسنے لگے اور چھوٹو گونگا مرچ مسالے لگا کر چوہیا کی بزدلی کا قصہ سنا کر لطف لیتا رہا۔